Hello students, today we will learn write the missing vowel A and E. इधर साइड पे पिक्चर दिया है, इसे आइडेंटिफाई करेंगे और इधर साइड पे इसका मिसिंग वॉवेल फिल करेंगे। जो भी पिक्चर का वॉवेल होगा वो ए या फिर ई। पहला हमने फिल कर दिया है, ये पिक्चर मैट का था तो म ए ट मैट। अगला पिक्चर फैन का है, फ ए न फैन। ये पिक्चर नेट का है, न ए ट। ये रैट का पिक्चर है, र ए ट। ये पेन का पिक्चर है तो लिखेंगे प ए न पेन।